धंधा तभी बढ़ता है जब धंधे में पैसा लगाया जाता है, जब धंधे से पैसा निकाला जाता है तब कभी धंधा नहीं बढ़ता। जिस दिन पैसे को धंधे में वापस लगा करके धंधे को बड़ा किया, धंधा इतना बड़ा कर देगा। कोई आदमी आज तक करोड़पति से अरबपति, अरबपति से खरबपति बैंक को पैसा दे के नहीं बना, बैंक से पैसा लेके बना है। पैसे को अपने बिजनेस में लगाना चाहिए।